सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाली हूँ वन ऑफ़ माय फेवरेट रिंग लाइट की। जैसे कि आप देख सकते हो, बिकॉज़ मुझे ये लेने का बहुत ज़्यादा मन था एंड मैं फाइनली वीडियो शूट करना चालू कर दी हूँ, तो इस चीज़ की मुझे काफ़ी ज़रूरत हो चुकी है। खैर, वैसे मेरी ये ड्रीम थी 2 साल पहले की, जब नया नया टिकटॉक आया था, बट तब नेसेसरी नहीं था तो मैंने नहीं लिया। बट इस बार नेसेसरी है तो मैं इसको परचेज़ कर ली हूँ। और बाय द वे गाइज़, मैं आपको बता दूँ, ये बिल्कुल भी एक्सपेंसिव नहीं है और मैंने सबसे सस्ता वाला लिया है। अगर आपको भी परचेज़ करना है तो मैं इस डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। सो गाइज़, ये आप नॉर्मली भी ले सकते हो। अगर आप अपने घर में फैमिली पिक्चर ले रहे हो या फिर आपको अच्छी लाइटिंग चाहिए तो भी आप परचेज़ कर सकते हो। सो इसलिए मैंने फाइनली ये अपनी चीज़ ले ली। तो गाइज़, मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगी, सच में आपको सपने देखने चाहिए, क्योंकि सपने देखने से ही सपने सच होते हैं। एंड मेरी भी हुई है और ये भी मैंने खुद से ही किया। अभी भले मेरे पास जितने भी पैसे हैं, मैं उसी को सेव कर के ये मैं अपनी छोटी छोटी ड्रीम्स पूरी करते रहती हूँ। एंड अगर सब कुछ अच्छा चला तो मैं अपनी जो भी मेरी बड़ी बड़ी ड्रीम्स है उसको भी मैं सून पूरी कर लूँ। तो जैसे गाइज़, आप देख सकते हो, रिंग लाइट तैयार है। आपको होपफुली ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना।